राइट साइड इंडिकेटर देके लेफ्ट साइड में घुस रहे, क्या समझ में नहीं आता ऐसे लोग को आता भगाने में। कहीं को तो स्ट्रेट रहता, अभी भगाने जो कुछ मजा आता हो तो एक नंबर आता। सो हेलो यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू अनदर न्यू ब्लॉग। और गाइस आज की ब्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है और ठंड भी बहुत है, तो अपन आके डेली के ना धूप में ठहर गए और आप लोगों को मुर्गी के छोटे छोटे बच्चे दिखाते हैं। देखो कितने मस्त क्यूट क्यूट है, देखो और कितने क्यूट क्यूट है, देखो बच्चे पूरे। देखो चिट पिट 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 कितना अच्छा आवाज़ कर रहे हैं, देखो पूरे। इसमें से तो मैं वाइट वाला पसंद आया। देखो आप लोगों को कौन सा पसंद आया कमेंट में बता देना। अभी गाइस अपन आज जा रहे हैं कटिंग कराने और बाला भी बहुत बढ़ गया अपन के, तो अभी जा रहे कटिंग कराने। और पहले अपन की सेनोरिटा का करते, पहले कोल्ड स्टार्ट, उसके बाद जाते कटिंग की दुकान पे, उसके बाद कटिंग करा लेके आप लोगों से मिलते। कितने तो 2 महीने से कटिंग नहीं करा ली अपन का, और लाइट कटिंग करा लेंगे, मस्त दिखता है वो। उसके बाद अपन का मस्त दिखता अपन का। पहले जाते सेनोरिटा का करते, पहले कोल्ड स्टार्ट, उसके बाद जाएंगे दुकान पे। चलो पहले तो जाएंगे। गाइस अपन की सेनोरिटा को करे थे अभी वॉश थोड़ा, और अभी तो फिर भी धूल है, फिर भी वॉशिंग को देंगे। पहले करते अपन की सेनोरिटा का कोल्ड स्टार्ट। चलो अभी गाड़ी लगी हुई कोल्ड स्टार्ट, और 2 मिनट तक रुकेंगे, उसके बाद जाएंगे अपन कटिंग करा लेने। गाइस यहाँ से लुक चेक करो, कितना प्यारा ओपी निकल के आ रहा है। देखो सुबह सुबह खाली संगे, देखो धूल तो अभी अपन करे थे फिर भी धूल नहीं जा रही। देखो लाइट लाइट धूल, डस्ट भी है अभी। और एक बार वॉशिंग को देंगे, सही पूरा क्लीन हो जाती जब। गाइस अपन घर को जाके सो गए थे, और अभी तो अपन आके बैठ गए दुकान में और कटिंग करा लिए। वो कैसे दिख रहे हैं आप लोग, साइड से छोटे करा लिए, और यहाँ से लाइट छोटे, यहाँ से लाइट छोटे। और दाढ़ी कैसी दिख रहे हैं आप लोग एक बार कमेंट में बोल दियो गाइस। और अपन अभी जाने वाले एक छोटे से राइड पे जाएंगे। राइड पे भी नहीं जाके 3-4 दिन हो गया। चलो आज मारेंगे थोड़ी छोटी राइड, मार लेते जाएंगे, सही राइड मारेंगे। 5 hours later अपन का मॉर्निंग राइड के बाद से, और यहाँ से देख सकते हो अपन की सेनोरिटा यहाँ है। और अभी जा रहे मॉर्निंग राइड करने के बाद से। और मॉर्निंग राइड आज देखते हैं कहाँ जाएंगे, अभी सोचे भी नहीं अपन का, पर मॉर्निंग राइड के बाद से निकल गए अपन का फिलहाल के लिए। और अभी सेनोरिटा में पेट्रोल भी डला दिए। पेट्रोल डलाने के बाद आप लोग देख सकते हैं कितनी प्यारी दिख रही सेनोरिटा। और अभी सुबह के एग्जैक्ट 8 बज रहे अभी। देखो आप लोग देख सकते 8:13 और 13 मिनट फास्ट है इसके अंदर तो टाइम हो। ये टाइम भी सेट करने का अपन को। चलो गाइस अभी अपन आ जाएंगे राइट। और सुबह सुबह अभी 6 बजे निकलने वाले थे अपन पर ठंड से उठे नहीं, तो 7:30 को उठे थे। अभी रेडी होके अब जा रहे राइड के बाद से। तो देख सकते हैं आप लोग क्या है, अभी तो पूरा ठंडा पूरा ठंड में। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। और चलो गाइस आप लोग राइड के मज़े लो जब तक लीड करेंगे अपन का। आप लोग देख सकते हैं रोड भी खुला है, तो सही राइड मार लेते जा सकते अपन का। मज़ा खाली मज़ा। वाह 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 वाह। अभी यहाँ गिर गया सिग्नल, कितनी देर का, 50 सेकेंड पूरे।
दिमाग खराब 50 सेकंड बोल दो। अभी सिग्नल भी गिर गया है। ओ जाने दे रे भाई। मैं सोचा भी रहता था आज मॉर्निंग राइड को जाते बोल के, उठा डायरेक्ट। उठते कि आदित्य को कॉल मारा, कॉल मार के चलो मॉर्निंग राइड को जाएंगे के डायरेक्ट फिक्स हो गया अपन आना। तो आज रेस्ट लेने वाले थे। नो रेस्ट गाइस, मेहनत करेंगे अभी। इंडिकेटर दे रहे राइट साइड इंडिकेटर देंगे, लेफ्ट साइड में घुस रहे। क्या समझ में नहीं आता ऐसे लोग कहाँ से आते। चलो फिर भी क्या करने हैं। और अभी शाम में पतंगा उड़ाने का वक्त, संक्रांति आने वाली है। बहुत पसंद आती। एक्सपीरियंस करो एक बार। सुबह सुबह गाड़ी लेके बाहर निकलो, इतना सुकून दिखता। दोस्त को ले लेके जाओ, अभी मज़ा आता। बोलो ना। चलो अभी ये ब्रिज पे तो मेरा बहुत मज़ा आता भगाने में। कहीं को तो स्ट्रेट रहता, अभी भगाने जो कुछ मज़ा आता हो तो एक नंबर आता।
मज़ा रे अपन टैंक बंड तो है। नेक्स्ट लोकेशन कैसा जाएंगे वो तो नहीं मानो ना, वैसा जाएंगे। नेक्स्ट लोकेशन अलग जाएंगे। अभी अपन सोचे नहीं तो बोल कैसा है ना, तो नेक्स्ट लोकेशन देखेंगे। माउंटेनों के साइड ही जाएंगे, एक अच्छा फोटो व रीला शूट करने कैसा। गाइस अपन आगे टाइम बॉन्ड के साइड, और अपन को देखो ड्यूक कौन सी 890 देखने को मिली, 2 सिलेंडर की गाड़ी, और नई गाड़ी है ये भी। और चलो अभी तो अपन की सेनोरिटा का चल रहा है, अपन के रील्स शूट करना, तो अभी चलते जा रहा है अपन का जब से तो। और आदित्य यहाँ है जब से देखते ही जा रहा है। और गाइस अभी वहाँ से एक बच्चे हेलो गाइस बोल लेते जा रहे हैं। चलो फिर भी अपन का तो अपन के सेनोरिटा के साथ तो अभी वीडियो शूट तो चलते ही जा रहा है जब से। और अभी अच्छा खाली व्यू चेक करो गाइस यहाँ का। अब अगर सुबह से व्यू बोल रहे, पर आज बहुत मज़ा आ रहा है व्यू के। और नेक्स्ट लोकेशन तो बहुत दूर लॉन्ग मारने वाले हैं। लॉन्ग बोल तो अपन का मारेंगे 30-40 किलोमीटर तो कवर करेंगे, वो भी मोटो व्लॉगिंग सही। चलो गाइस अभी अपन का सीधा अभी घर को जा रहे हैं। और अभी टाइम देख सकते हैं 9:05 हो रहा। यहाँ से फुल किन से पूरा wow 115, what the heck। चलो गाइस अभी तो टाइम बोर्ड पार हो गए हैं, यहाँ से मारेंगे राइट। वाह वाह है डॉग। पुलिस वाले ढेर तो यहाँ कटिंग मारने सही मार सकते हैं, पर आगे पुलिस वाले ढेर तो इसलिए कि यहाँ नहीं मारेंगे, स्लो हो जाना जरा।
2 मिनट का टाइम तो यहाँ लेफ्ट से ले लेंगे इधर से, या तो 2 मिनट ले लेंगे। और गाइस यहाँ देखते आप लोग अलीन मेरा, चलो गाइस देखो। चलो गाइस ब्लॉग अच्छा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक बाय।